अक्सर दोस्त ये गिला करते हैं कि बकरी फार्मिंग जो है इसके अंदर मुनाफा नहीं बल्कि नुकसान के खदशात ज़्यादा होते हैं। उसकी रीज़न भी लॉजिक भी पेश करते हैं। लॉजिक ये पेश करते हैं कि इस जानवर के अंदर इम्यूनिटी नहीं है। जब ये डिलीवर करता है तो इसके जो बच्चे होते हैं उनको संभालना बड़ा मुश्किल होता है। बड़ा क्रिटिकल वो कह लें कि फेज़ होता है। बच्चों की केयर करना, बच्चों को संभालना। मोस्टली बच्चे जो हैं वो एक्सपायर हो जाते हैं, मर जाते हैं, पलते नहीं हैं। और वैसे भी इस जानवर में बीमारियां जो हैं बहुत ज़्यादा आती हैं, इनकी मरने की तादाद ज़्यादा है। इस वजह से ये काम जो है ये नफ़ा बख्श नहीं है, मुनाफा बख्श नहीं है। तो इस वीडियो में उन भाइयों के लिए कुछ एग्जाम्पल्स सामने रखूँगा, क्योंकि मैंने जो है कुछ फार्मर्स को विज़िट किया और उनकी जो सक्सेस है उसके बिहाइंड जो चीज़ें उनको देखा, और कुछ फार्मर जो नुकसान उठा रहे हैं उनके पीछे क्या रीज़न है, उन वजूहात को देखा। वो सारी चीज़ें आपके सामने रखूँगा कि कौन सी चीज़ें जो हैं जो इस काम को नुकसानदेह बनाती हैं, और कौन से स्टेप जो हैं, कौन सी वो बातें जो वक्त पे हम कर लें तो वो इस काम को फ़ायदामंद बल्कि मुनाफा बख्श बनाती हैं। तो सबसे पहले तो ये देखने में आया कि बहुत से दोस्त जो हैं वो देखा देखी इस काम को स्टार्ट करते हैं, और वो पहले ही साल में इससे जो है वो नुकसान उठा के इसमें से भाग जाते हैं। पहली चीज़ तो ये है कि वो इसको स्टार्ट जो है वो यकदम कर लेते हैं। लर्निंग स्टेप से, लर्निंग जो फेज़ होता है उसमें से नहीं गुजरते। अब लर्निंग फेज़ से मुराद ये है कि पहले स्टार्टिंग के अंदर जो है बड़े पैमाने पे इस काम को स्टार्ट नहीं करना चाहिए। छोटे पैमाने से, जितने छोटे से हो सके, बेशक एक जानवर रख लें या फिर 4-5, इससे ज़्यादा जानवरों से आगाज़ नहीं करना चाहिए। बेशक आपका प्लान जो है वो सैकड़ों की तादाद में फार्मिंग का हो, फिर भी आप स्टार्टिंग के अंदर 4-5 जानवर रखें, और कम से कम जो है 6 माह, कम से कम 6 से 7 माह जो है उनके साथ जो आप टाइम को स्पेंड करें, सीखें उनको। वो जानवर आप लेके आएँ, उनको क्रॉस कराएं, वो कंसीव करें, और फिर जाके वो डिलीवर करें और उनके बच्चों को संभालना सीखें। फिर जाके जो है आप बड़े पैमाने के ऊपर जैसे मर्जी इस काम को कर लें। यानी कम से कम जो है आप क्रॉसिंग से लेकर डिलीवरी तक एक मुकम्मल फेज़ में से गुजरें, और सिर्फ एक जानवर नहीं, 4-5 जानवर आपके पास हों, फिर जाके आप बड़ा स्टेप लें। और अगर आप छोटे पैमाने पे कोई 10-15 बकरियों का काम करना चाहते हैं तो एक से आगाज़ कर लें, 6-7 माह एक को रखें। उसके बाद आप अपनी कैपेसिटी के मुताबिक जितने मर्जी जानवर ले आएँ। भागने की असल वजह, नुकसान उठाने की असल वजह यही है कि चीज़ों को सीखा नहीं होता, पता नहीं होता कि जानवर की फीड क्या है, जानवर की केयर क्या है, इसको रात में कहाँ पे रखना है, दिन में कहाँ पे इसको बिठाना है, कौन सी खुराक इस्तेमाल करनी है, पानी कब देना है, तेल का इस्तेमाल क्या है, डिवर्मिंग क्या है। ये सारी चीज़ें जो हैं इनसे नावाकफियत, इनसे जो है आगाह ना होना नुकसान की, खसारे की सबसे बड़ी वजह है। अब जो है मैं वो फार्मर आपके सामने रखता हूँ। मैंने जो है तकरीबन कुछ दिन पहले, कोई 8-10 दिन पहले फार्म पे गया। उन्होंने कहा जी पिछले साल, बच्चों के हवाले से बात करूंगा, छोटे बच्चे जो होते हैं बकरियों के, जो एक्सपायर हो जाते हैं, जिनके बारे में ये कहा जाता है कि इनको संभालना बड़ा मुश्किल है। उन्होंने कहा जी पिछले साल जो है जब हमारी बकरियों ने डिलीवर किया तो हमारे जो हैं 60 से 70% बच्चे एक्सपायर हो गए, सिर्फ 30% बच्चे जो हैं वो बचे। और इस साल अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो कह लें कि मोर्टेलिटी है हमारे पास वो 0 है, 0% मोर्टेलिटी है। कोई भी जानवर एक्सपायर नहीं हुआ, कोई भी बच्चा। और बच्चों की तादाद थी 47 बच्चे, और वो 3 माह के हो चुके थे। यानी मोस्टली बच्चे उनमें से 3 माह के हो चुके थे। कुछ जो हैं वो महीने के, 2 महीने के इस फेज़ में से गुजर रहे थे। ज़्यादा तादाद के अंदर बच्चे जो हैं वो 3 माह का पीरियड जो है वो गुजार चुके थे। और यही क्रिटिकल फेज़ होता है, यही मुश्किल वक्त होता है जिसमें बच्चों को संभालना ज़्यादा मुश्किल होता है। बच्चे जो हैं वो एक्सपायर होते हैं, मरते हैं। तो मैंने पूछा कि क्या वजह थी, आपने क्या कंक्लूजन निकाला कि क्यों ये मरते थे और अब ये बच्चे क्यों हैं, ये सर्वाइव कैसे कर गए। उन्होंने कहा जी हमने तो ये नोट किया है कि दूध की वजह से, यानी हम इनको दूध जो है माओं के नीचे पिलाते थे। कोई बच्चा ज़्यादा पी लेता था, कोई कम पीता था, हमें पता भी नहीं चलता था, और उसका नुकसान भी होता था फ़ायदे की बजाय। ज़्यादा पीने से भी बच्चे एक्सपायर हो जाते थे और कम पीने से भी एक्सपायर हो जाते थे। इस दफ़ा हमने ये किया कि हमने जो है सारी बकरियों का दूध निकाल लेते हैं, यानी बर्तन में सबकी चवाई कर लेते हैं, और उसके बाद हमने मेजरिंग स्केल फीडर रखे हुए हैं, उसमें मैयर करके इनको डोज देते हैं दूध की। स्टार्ट में पहले जो 2 हफ्ते हम 3 टाइम दूध पिलाते हैं, और उसके अंदर इनके बॉडी वेट का 10%, जितना इनका वजन है उसका 10% जो है हम इनको दूध पिलाते हैं।
और उसके बाद जो है 2 हफ्ते के बाद हम इसको 2 टाइम पे ले जाते हैं, आहिस्ता आहिस्ता वो बढ़ाते रहते हैं। वो कहते हैं कि हमारे पास वो जो 3 माह के उनके बच्चे वो चल रहे थे, वो कह रहे हैं कि हमारे पास ये 400 ग्राम का फीडर है, यानी 400 ग्राम दूध इसमें आता है, बड़ा फीडर था। ये हम एक फीडर सुबह पिलाते हैं इनको, एक शाम को पिला देते हैं। ये हम इनको पिला रहे हैं और इसके साथ ग्राइवेटर का इस्तेमाल कर रहे हैं। हमारे पास मोर्टेलिटी रेशो, मोर्टेलिटी की परसेंटेज 0 है, यानी कोई भी बच्चा हमारा एक्सपायर नहीं हुआ, सारे ग्रो कर रहे हैं, सारे ठीक हैं। और दूध पिलाने के बाद हम इनको खुला छोड़ देते हैं, खुली जगह, मट्टी से इनको बचाया, ये दौड़ते फिरते हैं और साथ इनको वनडे वगैरह पे, चारे वगैरह पे भी लगा लिया हुआ है, जो 3 माह वाले छोटे बच्चे भी उनके साथ ही फिर रहे थे वो। यानी कहने का मकसद ये है कि वो कह रहे हैं कि दूध हम सारी बकरियों का मिक्स इकट्ठा कर लेते और मेरे सामने वो ये एक्टिविटी कर भी रहे थे, पिला भी रहे थे। स्टार्ट हम करते हैं जी, वो कह रहे हैं कि 50 ग्राम से 40-50 ग्राम स्टार्ट पहले दिन से किया, फिर आहिस्ता आहिस्ता उसको 100 ग्राम, 200 ग्राम, 300, 400 पे ले जाते हैं। कह रहे हैं कि इससे ज्यादा हम एक टाइम में नहीं देते, इतना हम पिला रहे हैं बड़े बच्चों को। फिर एक और मिसाल, आपने वीडियो देखी भी होगी, मैंने एक बड़े फार्म की, डेयरी फार्म की वीडियो लगाई थी, जिसमें उन्होंने बकरों का काम भी स्टार्ट किया हुआ था और उसमें उन्होंने बताया भी था कि उनका पहला ही साल था। अब ये जो लर्निंग फेज है, इसकी इंपॉर्टेंस, इसकी अहमियत की बात करने लगा हूं कि पहला साल था, 40+ बकरे थे, 40 से ज्यादा बकरे उनके पास थे। उन्होंने 8 महीने की फार्मिंग की, उनको संभाला, जानवर बीमार भी हुए, उनको उन्होंने ट्रीट किया, लेकिन मोर्टेलिटी की परसेंट 0, कोई जानवर एक्सपायर नहीं हुआ 40+ में से। और गिला शिकवा वो लोग करते हैं जिनके पास 2-2, 4-4 बकरियां, कहते हैं कि बकरियां मर जाती हैं। बड़ी तादाद के अंदर जिस बंदे के पास जानवर हो तो उसके पास तो मोर्टेलिटी रेशो, मोर्टेलिटी की परसेंटेज ज्यादा होनी चाहिए, उसके जानवर ज्यादा एक्सपायर होने चाहिए। इसका मतलब यह है कि मसला जानवर में नहीं है, जानवर की इम्यूनिटी कम नहीं है, मसला फार्मर में है, मसला मालिक में है। उसने उनकी केयर बराबर नहीं की, वक्त पे उनको खुराक नहीं दी, उनकी वैक्सीनेशन नहीं की। अगर कोई जानवर ढीला हुआ है, बीमार हुआ है, तो उसका ट्रीटमेंट वक्त के ऊपर नहीं किया। वो अपनी गलती, अपनी गफलत जो है वो इस बेचारी बकरी के ऊपर डाल रहा है कि बकरी के अंदर घाटा है, इसके अंदर नुकसान है, ये फायदा नहीं देती, हालांकि गफलत उसकी अपनी है। कंक्लूजन ये है कि उस बंदे को घाटा हो रहा है, उसको नुकसान हो रहा है, गिला शिकवा वो कर रहा है जिसने इनकी केयर ही नहीं की, जिसने इनकी डिमांड, रिक्वायरमेंट को पूरा ही नहीं किया। वो डिमांड, इनकी रिक्वायरमेंट खुराक के हवाले से हो सकती है, वैक्सीनेशन के हवाले से हो सकती है, पानी के हवाले से हो सकती है, इनकी रहाइश के हवाले से हो सकती है। तो इस काम के अंदर नुकसान उसी बंदे को है जिसने लर्निंग फेज से प्रॉपर जो नहीं गुजरा, जिसने सीखा नहीं है और सीखने के बाद प्रैक्टिकली उसके ऊपर अमल नहीं किया है, उसको घाटा है। जिसने इस काम को सीख लिया, फिर उसके जानवर ना बीमार होते हैं, ना वो मरते हैं, ना मोर्टेलिटी उनमें आती है। कुदरत की तरफ से कुछ ना कुछ तो होता रहता है, यानी थोड़े बहुत जानवर, जाहिर बात है सांस वाली चीजें उसे एक्सपायर होना है, लेकिन ये नहीं है कि आपके पास 40 जानवर है, उनमें से 30 मर गए, बीमारी आई और सफाया हो गया। वो तब होता है कि जब हमारी गफलत उसमें होती है, कहीं ना कहीं पे हम जो है गलती कर रहे होते हैं, जिसका खमियाजा हमें भुगतना पड़ता है नुकसान की सूरत में। अब करना क्या होता है कि फिर उन्होंने एक फार्मर के पास में गया, उन्होंने बड़े जानवरों की मिसाल दी। उन्होंने कहा कि जब मैंने गाय का फार्म स्टार्ट किया तो स्टार्टिंग के अंदर जो है मेरे जानवर जो हैं वो बड़ी तादाद के अंदर एक्सपायर हुए। जानवर जो हैं वो बीमार होते थे और रिकवरी नहीं होते थे, मर जाते थे। अब कह रहे हैं कि पिछले 4 साल से मेरा वही फार्म है, मैं वही बंदा हूं, मैं इनको मैनेज कर रहा हूं। मैं ये कहता हूं कि जानवर बीमार ही नहीं होते, मरना तो दूर की बात है। मैंने कहा क्या इसके पीछे कौन सी रॉकेट साइंस है जिस वजह से ऐसा हो रहा है? उन्होंने कहा जी खुराक। उस वक्त जो है मैं खुराक पे कंप्रोमाइज करता था, मैं खुराक से बचत करता था, पैसा बचाने की कोशिश करता था कि खुराक इनको प्रॉपर नहीं देता था। अब मैं खुराक पे किसी सूरत कंप्रोमाइज नहीं करता। अब मेरे जानवर सेहत में अच्छे होते हैं, इसलिए बीमारी उनके में आती ही नहीं है। आती है तो वो 1-2 डोज में इनको देता हूं तो रिकवर हो जाते, वो मौत की तरफ नहीं जाते। यानी ज्यादा तादाद के अंदर 90-95% रिकवरी रेट है। थोड़े बहुत जानवर, जब बड़ी तादाद में जानवर होते हैं तो सांस वाली चीजें एक्सपायर होना होता है। बात करने का मकसद ये है कि घाटा खमियाजा ये है कि बड़ी तादाद में, यानी 50% या इससे अबव जानवर एक्सपायर हो जाए, या यकदम इतने जानवर हमारे बीमार हो जाएं और वो रिकवर ना हो, फिर घाटा होता है, फिर नुकसान होता है। थोड़ा बहुत तो इंसानों के अंदर भी बीमारियां चलती रहती हैं, बुखार हो गया, सर दर्द हो गया, तो मेडिसिन लेते हैं, रिकवर हो जाते हैं। लेकिन अगर रिकवरी ना हो, जानवर दिन ब दिन कमजोर होता रहे और बड़ी तादाद में ऐसे जानवर होते रहें, फिर नुकसान होता है। तो इस सारी बातों का जो मेन कंक्लूजन, जो मेन मकसद है वो ये है कि मेरा भाई, आप इन भाइयों की बातें ना सुने जो ये रोना रोते हैं कि इसके अंदर घाटा है, फायदा नहीं है, नुकसान ही नुकसान है। हाँ, अलबत्ता इतना जरूर है कि अगर आप ये काम करना चाहते हैं तो फिर छोटे पैमाने से आगाज करें और सुना के, बेशक वो सुनाने वाला बात मैं हूं या कोई और बंदा है, इससे बकरी फार्मिंग नहीं आती।
अपने हाथ से करने से आती है। जब आप खुद करेंगे तो फिर आप जो है सीख पाएंगे। मालूमात लें, मशावरत करें, फिर वो तरीक़ाकार अपने जानवरों पे वो जो आपने 1 2 4 5 छोटी तादाद में रखे हैं उनके ऊपर वो प्रोटोकॉल अप्लाई करें, उनको संभालें। जब आप एक पूरे प्रोसेस में से गुजर गए, डिलीवरी तक बच्चों को संभाल लिया, उसके बाद आप कामयाब हैं, आपने एक बकरी फार्मिंग सीख ली है। फिर जो है वो प्रैक्टिकली आप बड़े पैमाने के ऊपर आगाज़ करें तो फिर बड़े पैमाने में भी आपको फ़ायदा होगा। उम्मीद है जी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, दुआ में याद रखिएगा। एंड पे एक और बात करता चलूं कि मैंने ये सारी वीडियोस, इनके शॉर्ट्स, इसके साथ साथ जो है फेसबुक के ऊपर भी आगाज़ किया है। एनिमल सक्सेस के नाम से फेसबुक पेज है, उसका भी विजिट करें और उसको फॉलो करें। दुआ में याद रखिएगा। फ़ी अमानिल्लाह, अल्लाह हाफिज़।